السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا، اقرأ معهد الحافظات بشاور شارع ورسل، جماعة اليادوم، مضمون تفسير سورة الأعراف، ترجمة والتفسير، آيات نمبر 73. ترجمة: وإلى ثمود أخاهم صالحا، اور قوم ثمود کی طرف بھیجا ان کے بھائی صالحا، صالح علیہ السلام کو، قال، فرمایا: یا قوم اعبدوا اللہ، اے قوم اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو، ما لکم من الہ غیرہ، نہیں ہے تم لوگوں کے لیے کوئی دوسرا الہ اس کے سوا، قد جاءتکم بینۃ من ربکم، تحقیق کے ساتھ آیا ہے تم لوگوں کے پاس روشن دلیل، من ربکم تمہارے رب کی طرف سے، ہذہ ناقۃ اللہ، یہ اللہ تعالیٰ کی اونٹنی ہے، لکم تم لوگوں کے لیے آیت نشانی ہے، فذروها پس چھوڑ دو اس کو، تاکل فی ارض اللہ، کائے زمین کے اللہ تعالیٰ کی زمین میں، ولا تمسوها بسوء، اور اس کو ہاتھ نہ لگاؤ، اس کو مسا نہ کرو، بسوء برائی کے ساتھ، فیأخذکم پس پکڑ لے گا تم لوگوں کو، عذاب علیم دردناک عذاب، واذکروا یاد کرو، اذ جعلکم کے بنایا تم لوگوں کو خلفاء خلیفہ، من بعد عاد قوم عاد کے بعد، وبوأکم اور جگہ دی تم لوگوں کو، فی الارض زمین میں، تتخذونا تم بناتے ہو، من سہولہا اس کے میدانی علاقوں میں، قصورا عالیشان محلات، وتنحتون الجبال اور تراشتے ہو پہاڑوں میں مکانات، فاذکروا علی اللہ سو یاد کرو اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو، ولا تعثوا فی الارض اور نہ پھرو زمین میں، مفسدین فساد کرتے ہوئے، قال الملأ الذین کہا ان سرداروں نے، استکبروا من قومہ کہ جو تکبر کیا کرتے تھے ان کی قوم سے، للذین استضعفوا ان لوگوں کو جو جنہیں وہ کمزور سمجھتے تھے، لمن آمن منہم کہ جو ان میں سے ایمان لائے تھے، اتعلمون کیا تم لوگوں کو معلوم ہے، ان صالحا کہ صالح علیہ السلام، مرسل رسول ہے، میں رب ہی اپنے رب کی طرف سے، قالو انہوں نے کہا، انا بے شک ہم، بما ارسل بہ مؤمنون، ہم اس پر جسے دے کر انہیں بھیجا گیا ہے ایمان لانے والے ہیں. تفسیر ان آیات کی یہ ہے کہ صالح، یہاں پر صالح علیہ السلام کا ذکر ہوتا ہے کہ نوح علیہ السلام اور ہود علیہ السلام اور ان کی قوموں کے عبرتناک تذکرہ کرنے کے بعد اب صالح علیہ السلام اور ان کی قوم ثمود کا ذکر ہو رہا ہے. اس قوم کا مسکن جزیرہ عرب کے شمال مغربی جانب، شام اور حجاز کے درمیانی علاقہ میں تھا کہ جن کی حدود وادی القرا تک پھیلی ہوئی تھی. ان کے پائے تخت کا نام الحجر تھا. اس قبیلے کا نام ان کے ایک دادے کی وجہ سے ثمود رکھا گیا تھا. یہ قوم عاد کی ایک شاخ تھی جو وہاں سے وطن ترک کر کے یہاں پر انہوں نے سکونت اختیار کر لی. ان کا علاقہ بڑا زرخیز تھا، سرسبز کھیت اور شاداب و باغات اپنی بہار دکھایا کرتی تھی. ان کی اپاشی کے لیے نہروں کا جال بچھا ہوا تھا، لیکن دولت کی زیادتی اور فراونی نے ان کے اخلاق کی بنیادوں کو متزلزل کر دیا. اخلاقی بیراہوی سے عقائد میں بگاڑ پیدا ہونے لگا، یہاں تک کہ وہ شرک کی لعنت میں گرفتار ہو گئے. اللہ تعالیٰ نے ان کی ہدایت کے لیے ان کے قومی اور وطنی بھائی حضرت صالح علیہ السلام کو مبعوث فرمایا، جو اپنی خاندانی برتری اور شخصی کردار کے باعث بڑے محترم اور ان میں معزز تھے. یہاں پر حضرت صالح علیہ السلام فرماتے ہیں اپنی قوم سے، قال یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ، یعنی صالح علیہ السلام نے عام انبیاء کی طرح، صالح علیہ السلام نے بھی قوم سے یہی فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کو اپنا رب اور خالق اور مالک سمجھو اور اس کے سوا کوئی معبود بنانے کے لائق نہیں. فرمایا یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ، اس کے ساتھ یہ بھی فرمایا کہ قد جاءتکم بینۃ من ربکم، یعنی اب تو ایک کھلا ہوا نشانی بھی تمہارے پروردگار کی طرف سے تمہارے پاس آ پہنچا ہے.
इस निशानी से मुराद एक अजीब व गरीब नाका यानी ऊँटनी है। इस ऊँटनी का वाकया ये है कि हज़रत सालेह अलैहि सलाम ने अपनी जवानी के ज़माने से अपनी कौम को दावत तौहीद देना शुरू की और बराबर इसमें लगे रहे, यहाँ तक कि बुढ़ापे के आसार शुरू हो गए। लेकिन सालेह अलैहि सलाम के बार बार इसरार से तंग आकर इसकी कौम ने ये करार दिया कि इनसे कोई ऐसा मुतालबा करे कि जिसको ये पूरा नहीं कर सकते और हम इनकी मुखालफत में सरखुरू हो जाएं। तो इन्होंने ये मुतालबा किया कि अगर आप वाकई अल्लाह के रसूल हैं तो हमारे लिए फला पहाड़ी पहाड़ी जिसका नाम कातिबा था, इसके अंदर से एक ऐसी ऊँटनी निकाल दीजिए कि जो 10 महीने की हामला हो और कवि और तंदुरुस्त हो। सालेह अलैहिस्सलाम ने अव्वल इनसे ये अहद लिया कि अगर मैं तुम लोग का यह मुतालबा पूरा कर दूँ तो क्या तुम लोग मुझ पर और मेरी दावत पर ईमान लाओगे। तो इन सब ने मुआहदा किया कि जी हम आपकी दावत पर ईमान लाएंगे। तो सालेह अलैहिस्सलाम ने 2 रकात नमाज पढ़कर अल्लाह ताला से दुआ की कि आपके लिए तो कोई काम दुश्वार नहीं, आप इनका मुतालबा पूरा फरमा दें। दुआ करते ही पहाड़ की एक चट्टान पटकर बड़ी चट्टान पटकर इसमें से एक ऊँटनी उसी तरह की निकल आई जिस तरह इन्होंने मुतालबा किया था। सालेह अलैहिस्सलाम का ये कुला हुआ मुआज़ा देखकर उनमें से कुछ लोग तो मुसलमान हो गए, कुछ लोगों ने ईमान लाया और बाकी तमाम कौम ने भी इरादा कर लिया कि ईमान लाए, मगर कौम के चंद सरदार जो बुतों के पुजारी थे और इमाम थे उन्होंने इनको बहका कर इस्लाम कबूल करने से रोक दिया। जब सालेह अलैहिस्सलाम ने देखा कि इनकी कौम ने अहद शकनी की यानी वादा तोड़ दिया और ईमान नहीं लाए तो उनको ये ख़तरा महसूस हुआ कि अब इन पर अज़ाब आएगा। तो उन्होंने पैगंबराना शफकत की बिना पर इनको ये नसीहत की कि इस ऊँटनी की हिफाजत करें। फरमाया इनको फरमाया कि नाकतुल्लाह हाज़िही नाकतुल्लाह लकुम आयतन फज़रूहा तअकुल फ़ी अर्ज़िल्लाह, यानी ये अल्लाह ताला की ऊँटनी है, इसको छोड़ दे कि ये ज़मीन में पिरे और ये अल्लाह ताला की ज़मीन में फेंकाएँ और इसको बुराई का हाथ ना लगाओ। ताकुल फ़ी अर्ज़िल्लाह, इसमें इस तरफ इशारा है कि इस नाका के खाने पीने में तुम्हारी मिल्क और तुम्हारे घर से कुछ नहीं जाता। ज़मीन अल्लाह ताला की ज़मीन है, इसकी पैदावार का पैदा करने वाला ही है। कौम समूद जिस कुएँ से पानी पीते पिलाते थे उसी से ये ऊँटनी भी पानी पीती थी, मगर ये अजीब खलकियत की ऊँटनी थी, जब ये कुएँ का पानी पी लेती तो सारा पानी ख़त्म कर देती। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला के हुक्म से ये फ़ैसला फरमा दिया कि एक दिन ये ऊँटनी पानी पिएगी और दूसरे दिन कौम के सब लोग पानी लेंगे। जिस रोज़ ये ऊँटनी पानी पी लेती तो दूसरों को पानी के बजाय ऊँटनी का दूध ही इतनी मिकदार में मिल जाता था कि वो अपने सारे बर्तन उससे भर लेते थे। फिर फरमाया कि वस्कुरु इज जअलकुम खुलफा मिन बाद आद वबवअकुम फिल अर्ض तत्तखिज़ून मिन सुहूलिहा क़ुसूरन वतन्हितून अल-जिबाल। यहाँ पर फरमाती हैं हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम के वास का सिलसिला भी जारी है। आप फरमाते हैं कि अल्लाह ताला के इन एहसानात और इनामात को फरामोश ना करें जिनसे इसने तुमको नवाजा है। कौमियात की हलाकत के बाद गलबा और इक्तदार तुम लोगों को बख्शा, तुमको फ़न तामीर में वो महारत अता कर दी कि मैदानी इलाकों में तुम लोग शानदार महल्लात तामीर करते हो और पहाड़ी इलाके में सख्त चट्टानों को चीर पार करके उसको उससे मकान बनाते हो। इनकी इमारात के आसार आज भी मौजूद हैं जो एक वसी रकबा में पहले हुए हैं, जो फ़न तामीर में इनकी महारत की गवाही दे रहे हैं। फिर फरमाते हैं कि قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم, यानी कबीले के सरदारों की शदीद मुखालफत के बावजूद चंद ऐसे खुशनसीब आदमी थे कि जो हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम पर ईमान लाए। उनकी माली हालत कमज़ोर थी और मुआशरा में भी इन्हें इज़्ज़त की निगाह से नहीं देखा जाता था, इसलिए बड़ों ने ताज्जुब की वजह से पूछा ताज्जुब करके इनसे पूछा कि क्या तुम सचमुच सालेह अलैहिस्सलाम पर ईमान लाए।
जब उन्होंने इतराफ किया तो ये मुतकब्बिर रईस बोले, हम तो हरगिज ईमान नहीं लाएंगे। قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون قال الذين استكبروا कहने लगे वो लोग, इस्तकबरु जो तकबर किया करते थे, तर्जुमा इन्ना बिल्लज़ी के हम तो उस चीज़ के, आमंतुम जिस पर तुम ईमान लाए हो, बिही काफिरून मुमकिन हैं। फ़ाकरुन ना क़ता व अतौ अन अमर रब्बिहिम फ़ाकरु बस उन्होंने कौनछे काट डाली, अन ना क़ता ऊँटनी की व अतौ और नाफरमानी की, अन अमर रब्बिहिम रब के हुक्म की। वक़ालू और कहने लगे, या सालेहुतना ए सवाले अलैहिस्सलाम, ले आ बिमा वो तईदुना जो कि तू हमसे वादा करते था, इन कौन तमिनल मुरसली अगर तू अल्लाह के रसूलों में से हो। फ़ाखज़त हम रजफा बस पकड़ लिया उन्हें एक जलजले के झटकों ने। फ़ास बहू फी दारहिम बस सुबह के वो वक़्त वो अपने घरों में जासिमीन ओंधे पड़े थे। फ़तवल्ला मुँह पेर लिया अनहुम उनकी तरफ से, वक़ाला या कौम ओ फरमाया, ए कौम लकद अब लख तो कौम बेशक पहुँचा दिया मैंने तुम लोगों को, रिसालत रब्बी अपने रब के पैगाम को, व नसह तो और मैंने खैरख्वाही की, लकुम तुम लोगों की, वलाकिन लेकिन ला तो हिब्बूना नासिहिन लेकिन तुम पसंद नहीं करते खैरख्वाहों को। वह लूतन और भेजा हमने लूत अलैहिस्सलाम को। अच्छा जी, यहाँ से अभी इसकी तफसीर ये शुरू होती है कि قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون, जब इन मुतकब्बिर रईस लोगों को पता लगा कि इन ज़ईफ़ों ने ईमान लाए हैं, तो इन लोगों ने ये कहा कि हम तो हरगिज़ ईमान नहीं लाएंगे। فقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم, अकर का माना ऊँट के पाँव की कोंचे काट देना है, यानी इन्होंने उस ऊँटनी की जिसको अल्लाह ताला ने पैदा कर दिया था, उस ऊँटनी की कोंचे काट डाली और अपने रब की नाफरमानी की। वक़ालू या सालेहतना बिमा तईदुना, इस ऊँटनी को किसने ज़बह किया था और किसने इसकी कोंचे डाली थी, तो ये एक बदबख्त जिसका नाम कदार इब्ने सालिफ था, ये सारी कौम के मशवरे और रजामंदी से इसने इस ऊँटनी की कोंचे काट डाली, इसने अकेले या अपने चंद साथियों की इमदाद से इस ऊँटनी को हलाक कर दिया और हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम के कत्ल की भी साजिश करने लगे। इनकी बेबाकी की ये हालत हो गई कि अल्लाह के नबी को चैलेंज दे दिया कि अब वो अजाब ले आए जिससे तुम हर वक्त हमें डराया करते थे। हजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को फ़रमाया कि पहले ज़माने का बदबख्त तरीन आदमी वो था जिसने सालेह अलैहिस्सलाम की ऊँटनी को मार डाला, और आइंदा ज़माने का बदबख्त तरीन आदमी वो होगा जो आपका कातिल होगा। فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين, अगरचे ऊँटनी को हलाक करने वाला एक शख्स था लेकिन इसको सारी कौम की तायद हासिल थी और वो इसकी हरकत पर रजामंद ना थी, इसलिए इसकी सज़ा भी सिर्फ एक शख्स को नहीं बल्कि सारी कौम को दी गई। इससे मालूम हुआ कि अगर सरकश और नाफरमान आदमी को कौम की तायद हासिल हो तो सारी कौम मुजरिम करार दी जाती है और सभी को इसकी सज़ा मिलनी पड़ेगी। फतवल्ला अन्हुम वकाल या कौमी لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين, قوم کی بربادی کے بعد آپ وہاں سے روانہ ہوئے, بعض کے نزدیک آپ نے شام کا قصد کیا اور بعض کا خیال ہے کہ آپ مکہ کی طرف تشریف لے آئے, وہاں سے رخصت ہوتے وقت اس شفیق اور مہربان نبی نے اپنے حسرت کا اظہار کرتے ہوئے ان مردہ مرے ہوئے سمودیوں کو یہ خطاب فرمایا कि मैं तो आपको अपना पैगाम पहुंचा चुका था और मैं आपको नसीहत कर रहा था लेकिन आप लोगों ने मेरी नसीहत को कबूल नहीं किया, ये इसी तरह ही वाक़िया है जैसा कि गज़वे बदर के मौका पर
हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस गड़े के किनारे तशरीफ़ ले गए जिसमें कुफार मक्का के लाश पड़े हुए थे। वहाँ जाकर फरमाया, ए अबू जहल, ए उमैया, ए उतबा, ए शीबा, मेरे रब ने फतह और नुसरत का जो वादा मुझसे फरमाया था वो तो उसने पूरा कर दिया। तुम कहो तुम्हारे साथ जिल्लत और अजाब का जो वादा था वो भी पूरा हुआ। तो हजरत फारूक आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु ने अर्ज़ की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप 3 दिन तक मुर्दों को खिताब फरमा रहे हैं। तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी गुफ्तगु तुम इनसे ज़्यादा नहीं सुन रहे हो, अलबत्ता वो जवाब देने की ताकत नहीं रखती। इससे मालूम हुआ कि काफिर भी कब्र में सुनता है, जब ऐसा है तो मोमिन कब्र में क्यों नहीं सुनता। फ़अख़ज़तहुमुर रजफ़तु फ़असबहु फ़ी दारिहिम जाथिमीन, इनको एक जलजले ने आ पकड़ा, इन पर अल्लाह की तरफ से जलजला आया और ये सब की सब कौम तबाह हो गई। वलूतन इज़ क़ाल लिक़ौमिही वलूतन इज़ क़ाला वलूतन और लूत अलैहिस्सलाम को हमने भेजा, इज़ क़ाल लिक़ौमिही, जब फरमाया इन्होंने अपनी कौम से, अतअतून अल फाहिशता कि तुम लोग करते हो बेहयाई, मा सबक़कुम वो कि जो तुमसे पहले किसी कौम ने नहीं की, बिहा मिन अहद मिन अलआलमीन, किसी ने नहीं किया मिन अलआलमीन सारी जहान में, इन्नकुम लतअतून रिजाला, बेशक तुम जाते हो मर्दों के पास, शहवतम मिन दून निसाए, शहवत रानी के लिए, मिन दून निसाए, औरतों को छोड़कर, बल अंतुम बल्कि तुम लोग, कौम मुसरिफून, ऐसी कौम हो कि हद से गुजरने वाली, वमा कान जवाब कौम, और ना तो कोई जवाब कौम ही इसकी कौम के पास, इल्ला मगर ये अनकालू कि वो बोले, अखरिजूहुम, बाहर निकाल दो इनको, मिन करियतिकुम, बस्ती से, इन्नहुम उनासुन, ये लोग तो बड़े यतहरून, पाकबाज बनते हैं, फ़ान जे ना हो, बस हमने निजात दी, व अहलहू, और इसके अहल को, इल्लम्रअता मगर इसकी और बीवी के अलावा, कानत मिनल गाबिरीन के वो हो गए पीछे रह जाने वालों में से, व अमतरना और हमने बरसाया, अलैहिम इन पर, मतरन पत्रों की बारिश, फ़ानज़ुर पस तू देख ले, कैफ़ कान आक़िबतुल मुजरिमीन के कैसा अंजाम हुआ मुजरिमों का। वलूतन इज़ क़ाला लिक़ौमिही, इसकी तफसीर यह है कि यहाँ एक दूसरी कौम का जिक्र हो रहा है जो दरिया उर्दन की तराई में शाम के जनूब में आबाद थी, इनका पाया तख्त सदूम था, ये इलाका भी बड़ा ज़रखेज़ और शादाब था, मीलों तक बलदार बागात का सिलसिला चला जाता था, लेकिन यहाँ बसने वाली कौम बड़ी कमीना खसलत और बदकिरदार थी, और ये ऐसी बदकिरदारियाँ करती थी कि इनको शर्माने की बजाय ये लोग इस पर फ़ख्र करते थे। ये लोग राह चलते मुसाफिरों को लूट लेते, अपने मेहमानों की हर चीज़ छीन लेना इनका पसंदीदा मशगला था। ऐसी गिरी हुई और रजील कौम को हिदायत पर लाने के लिए हजरत लूत अलैहिस्सलाम को मबूस किया गया। आप अलैहिस्सलाम हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के सगे भतीजे थे। आपके वालिद का नाम हारान इबन तारख था। आप काफ़ी अरसे तक हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के साथ रहे, बाद में उन्हें अहले सदूम की तरफ नबी बनाकर भेजा गया। यहाँ से फरमाती हैं कि इद क़ाल लिक़ौमिही अतअतून अल-फ़ाहिशता मा कान मा सबक़कुम बिहा मिन अहद मिन अल-आलमीन, दीगर रजील हरकतों के अलावा वो एक और गंदी आदत का शिकार थे जो उनसे पहले किसी कौम में मौजूद ना थी, यानी वो लड़कों के साथ अपनी शहवात को पूरा करते थे और इसमें ज़रा भी शर्म महसूस नहीं करते थे। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने इनको इस गैर तबी फ़ेल पर टोका और उन्हें शर्म दिलाई कि बेशर्मो डूब मरो, तुम बरमला गुनाह करते हो, खुदा से कुछ डरो और कुछ हया करो, इन्नकुम लतअतून अर्रिजाला शहवतम मिन दूनिन निसा बल अंतुम क़ौमुन मुसरिफून। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम इनको फरमाया करते थे कि तुम औरतों के बजाय मर्दों से अपनी शहवत पूरी करते हो, तुम तो बहुत ज़्यादा हद से
गुजरने वाले लोग हों। वमा कान जवाब कौमिही इल्ला अन कालू अखरिजूहुम मिन क़रियतिकुम। इसकी तफसीर ये है कि हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के वाज से वो भड़क उठे और कहने लगे, ज़रा देखो तो इस लूत अलैहिस्सलाम को और इसके चीलों को बड़े पाकबाज बने फिरते हैं। हम ऐसे लोगों को, ऐसे रजत पसंद लोगों को, लोगों का वजूद अपने इस तरक्की पसंद मुआशरे में बर्दाश्त करने के लिए तैयार नहीं है। उन्हें ये कह दो कि ये अपने जहद और तकवा के साथ यहाँ से तशरीफ़ ले जाए और हमारी ऐश व इशरत की महफिल को अपने इन वाज़ और नसीहत से बेलुत्फ़ ना करें। फ़ाजैना हुआ अहलहू इल्लम्रअता कानत मिनल ग़ाबिरीन व अमतरना अलैहिम मतरा फ़ान्ज़ुर कैफ़ काना आक़िबतुल मुजरिमीन। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कोई कोशिश कारगर ना हुई और इनकी सरकशी और नाफरमानी बढ़ती ही चली गई, तो उन पर आग और पत्थरों की ऐसी तबाकुन बारिश की गई कि वो बिल्कुल खाक सियाह बन कर रह गए। कुरान हकीम में दूसरी जगह है कि इनकी बस्तियों को उलट करके रख दिया गया। आज भी बहर मरदार को, जो उर्दन के उसी इलाका में है, बहर लूत कहा जाता है। यहाँ पर फरमाया फ़ान्ज़ुर कैफ़ काना आक़िबतुल मुजरिमीन, इस्लामी मुआशरे को इस अखलाकी पस्ती से बचाने के लिए हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस जुर्म का इर्तिकाब करने वालों के लिए सख्त सज़ा तजवीज़ फरमाई है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान है कि मऊ वजद तुमूहू यामलो अमल कौम लूतिन फ़क्तुलुल फ़ाइला वल मफ़ऊल बिही। यानी जब तुम में से कोई ऐसे अमल करने वाले को देखा जाए जो कौम लूत की तरह अमल करते हैं, तो फ़क्तुल फ़ाइल वल मफ़ऊल बिही, यानी फ़ाइल और मफ़ऊल बिही दोनों को कत्ल किया जाए। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु के अहद खिलाफत में हज़रत खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने आपकी खिदमत में ऐसे मुजरिम की सज़ा के मुतालिक ख़त लिखा। आपने सहाबा कराम को मशवरा के लिए तलब किया और मसला पेश किया। हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया कि ऐसे शख्स की सज़ा ये है कि मुजरिम को तलवार से कत्ल करके इसकी लाश जला दी जाए। सब सहाबा कराम ने आपकी राय की तायीद की। चुनांचा खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु को यही लिखा गया और उन्होंने इसी के मुताबिक अमल किया। हज़रत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि हाकिम वक़्त को इख्तियार है कि वो कौमी लूत की तरह अमल करने वालों को हाकिम वक़्त इख्तियार है कि कौमी लूत की तरह अमल करने वाले को जिस तरह इबरतनाक सज़ा हाकिम देना चाहता है तो वो दे सकता है। सदकुल्लाहुल अज़ीम واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته।